बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हिना साबिर एक नई वीडियो के साथ। गाइस जैसा कि आप ये देख रहे होंगे कि ये जो है जनाब पीनट्स खाए, इनको पीनट्स बहुत पसंद है। स्पेशली आप सर्दियों में दें, गर्मियों में ना भी इतना दें तो छिली हुई जो मूंगफली होती है या आप मूंगफली भी दे सकते हैं और आप बगैर छिली हुई भी दे सकते हैं। जो पैकेट में फ्रोज़न मिलती है वो भी आप दे सकते हैं। तो जो है वो मेरे फेवरेट हैं, ये पैरेट्स के जो मेरे हैं फेवरेट हैं, ये शौक से खाते हैं। ये लीजिए, आओ आ जाओ। हेलो, ये देख रहे हैं आप, फेवरेट है इनके ये। मिठू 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 बेटा, मिठू मिठू बेटा, मिठू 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 बेटा, मिठू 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 गाइस आपने देखा होगा कि जो मेल है वो डरता भी बहुत है फीमेल से। मिठू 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 हम्म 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 मिठू बेटा, मिठू बेटा, मिठू बेटा, मिठू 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 मिठू
मिठू मिठू। हम्म हम्म। मिठू मिठू मिठू। मिठू बेटा, मिठू मिठू। मिठू किसका बेटा है? मिठू मिठू मिठू। हाँ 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 मिठू। हाँ, आप इनसे बातें करें, ये आपको रिस्पॉन्स देंगे। इनकी ट्रेनिंग गाइस आप देख रहे होंगे कि मैं किस तरह इनसे बातें कर रही हूँ, किस तरह आवाजें निकाल रही हूँ मैं। तो ये देखें, तो इस तरह देखें रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा आपको, आपकी ट्रेनिंग आपको बहुत अच्छे से। हाँ हाँ। तो जैसे आप आवाजें निकालेंगे आहिस्ता आहिस्ता फिर जो है वो ट्रेनिंग होती रहेगी इनकी। इस तरह ये सीखते रहेंगे, कुछ भी आवाज निकालें, बात करें। इनके पास तकरीबन आधा एक एक घंटे के बाद आप इनके पास बैठे बात करें, सारा दिन आप इनके साथ लगाएं, तो देखिए किस तरह जो है वो बात करना शुरू कर देंगे। अगर इस तरह आप कहेंगे कि जी वीकली वाइज एक दफा इनको आप टाइम दे दिया, आपने बात कर ली, तो ये बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे। है ना बेटा, है ना मिठू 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 मिठू। मिठू को नींद आ रही है ना? माऊ बिल्ली। क्या हुआ मिठू मिठू? गाइस उम्मीद करती हूँ कि आपकी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। बस ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि ताकि आप अपने पेट्स के साथ टाइम जो है वो किस तरह स्पेंड करें, किस तरह उनको टाइम दें और किस तरह उनसे बात करें। तो कोई भी आप बात करेंगे तो वो आपको रिस्पॉन्स देंगे। आप भी देखिए जी। हाँ बोलो बोलो। तो आप देखें कि किस तरह ये मुझे रिस्पॉन्स दे रही है, किस तरह जो है वो बात। मिठू मिठू बेटा, जितना टाइम आप इनके साथ लगाएंगे उतना ही आपको ये उतना ही अच्छा क्वालिटी टाइम आप इनके साथ गुजारें ये। तो उतने आपको जो है रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा। मिठू
मियाँ मिठू, मियाँ मिठू, मियाँ मिठू। हम्म। ये मैंने सारी आवाजें जो मैं निकालती हूँ। बताओ क्या कह रही हो आप, बताओ बताओ। अच्छा। मियाँ मिठू, मियाँ मिठू, मियाँ मिठू कहाँ है? मियाँ मिठू कहाँ है? मियाँ मिठू तो सो रहे हैं, मियाँ मिठू तो सो रहे हैं बड़े मजे से। मियाँ मिठू, मियाँ मिठू, प्यारी बेटी, प्यारी बेटी, मियाँ मिठू। उम्मीद करती हूँ गाइस कि आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और एक तो लाइक आप चिपका दीजिए आज जी, और शेयर भी कर दीजिए अपने ग्रुप में, अपने फ्रेंड्स में। ठीक है, आप भी अल्लाह हाफिज़ कर दो इनको। हाँ मियाँ मिठू। ओके गाइस, अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। ठीक है गाइस, अब तो मैं अल्लाह हाफिज़ कह रही हूँ पक्का वाला। फिर मिलती हूँ किसी नेक्स्ट अच्छी वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।